क्या हो अगर मैं आपको बताऊं कि आपके पेट की एक सीक्रेट लैंग्वेज है? चलो इसे डिकोड करते हैं। आपका पेट गुर्राता है क्योंकि वो खुद को साफ कर रहा होता है। जब आपको भूख लगती है तो आपका ब्रेन आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को काम करने के लिए कहता है। आपके पेट की मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करती हैं, हवा और खाने के पार्टिकल्स को इधर उधर धकेलती हैं, जिससे वो गुर्राने की आवाज आती है। ये ऐसा है जैसे आपका पेट कह रहा हो, मुझे खाना दो। तो अगली बार जब आपको ये आवाज सुनाई दे तो चिंता मत करो, ये बस आपका शरीर अपना काम कर रहा है। कॉल टू एक्शन वीडियो पसंद आया? सब्सक्राइब बटन दबा दो और ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स के लिए आगे क्या देखें नीचे कमेंट करो।